राजगढ़ शहर की जल निकासी व्यवस्था पहली बरसात की पहली बारिश में ही अस्त व्यस्त हो गई और इस मानसून की पहली बारिश ने ही राजगढ़ के निचले बाजार में तांडव मचा दिया। शनिवार रात हुई तेज बारिश के कारण राजगढ़ के निचले बाजार में नेहरू मैदान के साथ लगते नाले और बाजार व अस्पताल की ओर से आए पानी ने क्षेत्र में कहर बरपाया। चारों तरफ से आए पानी ने बाढ़ का रूप ले लिया और कई दुकानों और घरों में पानी घुस गया, जिससे भारी नुकसान हुआ। रविवार को एसडीएम राजगढ़ राजकुमार ठाकुर और नगर पंचायत अध्यक्ष ज्योति साहनी ने पटवारी के साथ मौके पर पहुंचकर नुकसान का जायजा लिया। जिला सिरमौर से विजय आजाद की रिपोर्ट। जी 2 बजे रात में सोए हुए थे हम लोग। 2 बजे बारिश आई, बाढ़ 2 ही बजे रात को आई है। जी रात में 2 बजे आई, उसके बाद हम लोग बिस्तर उठाते 2 बजे दूसरे रास्ते कमरे में जाकर हम लोग का सब बर्बाद हो गया। रात को 2-2:30 बजे के करीब यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हुई है, जिसके कारण मेरी दुकान में 1 फुट से ऊपर का पानी भर चुका था। मेरे तीनों फ्रिज जो है ख़राब हो चुके हैं और कम से कम 30 से 35 हज़ार का राशन पीछे पड़ा था, जो सब कुछ ख़राब हो चुका है, कुछ भी नहीं बचा है जिसमें से। और आटे के कट्टे 3 से 4 कट्टे थे जो बिल्कुल ही ख़राब हो गया। फ्रिज में तो इतना पानी, जो पीछे वाले फ्रिज है ओपन डोर है वो तो सारे फुल भरे हुए थे, गाज पूरा मिट्टी भरा हुआ था उसके अंदर। अब तो क्रेटे भी देखने को पड़ रही है कि क्या क्या है क्या नहीं है इसमें। टमाटर, जब मैंने दुकान का शटर उठाया तो टमाटर के सारे बाहर आए हुए थे, सारे टमाटर बह चुके थे। आधे आगे से उठा के लाए हम टमाटर भी। सारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है सर, बहुत ज़्यादा। पिछली रात भारी बारिश के कारण लगभग राजगढ़ क्षेत्र के सभी क्षेत्रों में काफ़ी बारिश हुई और इस दौरान काफ़ी रास्ते बंद भी हुए। कुछ छोटे मोटे नुकसान भी सभी जगह हुए हैं और एक नुकसान नगर पंचायत एरिया राजगढ़ में वार्ड नंबर 4 में भी काफ़ी नुकसान हुआ है। इसमें एक नाला आता है जिसमें बाढ़ आ गई नाले में और इस कारण जो आसपास की दुकानें थी उनमें पानी भरकर लोगों का नुकसान हुआ, जिसका जायज़ा करने के लिए हम लोग आज आए हैं और मैंने फील्ड एजेंसी को निर्देशित कर दिया है कि ये नुकसान का जायज़ा लें पूरा और जिनको जो भी राहत बनती होगी उस राहत को हम देने का यथाशीघ्र प्रयास करेंगे। इसके साथ ही मैं देख पा रहा हूँ कि जो ये नाला है ये इसके जो